बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है मोहम्मद अमीन और आप देख रहे हैं मंगला बर्ड डायरी। दोस्तों, जैसे कि आपको पता है कि जून का महीना चल रहा है और जून की आज 9-10 तारीख है। तो गर्मियों के हवाले से अपने बर्ड को हीट स्ट्रोक से या गर्मी की शदीद लहर से कैसे बचाया जाए, उस पर आज बात करनी है। तो फर्स्ट ऑफ़ ऑल, आप अपने बर्ड को ऐसी जगह रखें जहाँ पे क्रॉस वेंटिलेशन हो। ठीक है, क्रॉस वेंटिलेशन का मतलब है कि हवा का गुज़र हो, एक तरफ से हवा आए और दूसरी तरफ से निकल जाए। अगर हो सके तो एयर कूलर का बंदोबस्त करें, क्योंकि आजकल जो टेम्परेचर है ना, वो 40 के करीब तरीन या 40 के ऊपर जा रहा है। ठीक है, और जो है ना साफ़ फूड, उसमें आप पुदीना, कद्दू, गाजर और इस तरह की चीज़ें दें। ठीक है, अंडा नहीं इस्तेमाल करना, और पालक अगर देनी है तो बहुत थोड़ी मकदार में, क्योंकि ना लूज़ मोशन का ख़तरा है। ठीक है, फिर परिंदों को लूज़ मोशन लग जाते हैं। दूसरा, कोशिश ये करें कि पानी साफ़ दें और तकरीबन रोज़ाना चेंज करें पानी, और खुले बर्तन में पानी दें इनको रोज़ाना, ताकि ये नहाएं। और शावर में पानी लेके 2-3 दफ़ा इनको दिन में शावर भी करें। और इसके अलावा पानी में आप इलेक्ट्रोलाइट दे सकते हैं। ठीक है, इलेक्ट्रोलाइट बहुत सारे हैं। ठीक है, जिसमें बेशुमार हैं, महंगे से महंगे भी हैं और सस्ते से सस्ते भी हैं। ये आपकी जेब में मुनसर है कि या आपके बर्ड पे, कि अगर आपने बर्ड महंगे लगाए हुए हैं, अच्छी मोटिशनें लगाई हुई हैं, तो फिर आपने इलेक्ट्रोलाइट भी इनको अच्छे दें, कोई कम्प्रोमाइज़ ना करें। सबसे अच्छा इलेक्ट्रोलाइट है वो वीटा फार्म ऑस्ट्रेलिया का स्पार्क है। ठीक है, उसके बाद फिर और बेशुमार कंपनियां हैं। ठीक है, सैमोस्ट्रेस है, और भी हैं। लेकिन ये है कि आपने इनका जो है ना इलेक्ट्रोलाइट वो सिलेक्ट करना है जिसमें मल्टी विटामिन्स भी हों। ठीक है, दूसरा ये है कि टेम्परेचर आपने मेंटेन रखना है, देखना है, टेम्परेचर पे नज़र रखनी है। टेम्परेचर मीटर लगा हो आपके रूम में जहाँ पे आपने बर्ड रखे हुए हैं, और टेम्परेचर देखते रहना चाहिए कि कितना है। ठीक है, और बर्ड पे भी नज़र रखनी चाहिए कि बर्ड मुंह खोल के तो सांस तो नहीं ले रहा। अगर बर्ड मुंह खोल के सांस ले रहा है तो समझ लें कि बर्ड को गर्मी महसूस हो रही है और गर्मी लग रही है शदीद किस्म की। तो कुछ ना कुछ बंदोबस्त करना चाहिए, क्योंकि गर्मी से भी काफ़ी बर्ड एक्सपायर होते हैं। तो ये थी हमारी आज की छोटी सी एक वीडियो। उम्मीद करते हैं कि आपको हमारा टॉपिक अच्छा लगा होगा। मज़ीद इंफॉर्मेटिव वीडियो इस चैनल को फॉलो करें, लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।